National bird. हेलो, आज हम आपको दिखाते हैं अपनी नई वीडियो में प्रकृति प्रेमी श्री मनोज वशिष्ठ जी, जिनका नित्य का काम है सेक्टर 25 रोहिणी में के जंगल में जाके मोरों को दाना डालना। चाहे आंधी हो, तूफान हो, बारिश हो, किसी भी तरह की परिस्थिति हो, यह दाना डालना नहीं भूलते। इससे यह दिखता है कि यह प्रकृति से कितना प्यार करते हैं, पक्षियों से कितना प्यार करते हैं। अगर आप लोग भी मोरों को दाना डालना चाहते हैं या इनके अस्तित्व को बचाना चाहते हैं, तो आप सेक्टर 25 के जंगल में जाके दाना डाल सकते हैं या मनोज जी से आप सीधे संपर्क कर सकते हैं। मैं उनका नंबर इसमें शेयर कर रहा हूं और मैं गुजारिश करूंगा सभी लोगों से कि आप लोग मोरों को बचाएं और हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर के अस्तित्व को बचाएं।